ओहो! ओह नो! ये जेसीबी तुमने ये क्या कर रखा है? तुमने ये क्या कर रखा है? तुमने हमारी प्यारी सी गाड़ी को जो है उठा रखा है। ओह जेसीबी तुम बहुत बुरी हो, तुम बहुत बुरी हो। तुमने ये क्या किया? ओह जेसीबी जल्दी से हमारी जो है गाड़ी को उतार दो प्लीज़, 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 प्लीज़ हमारी गाड़ी को उतार दो वरना हम तुमसे बोलेंगे नहीं। जल्दी प्लीज़, प्लीज़ जेसीबी प्लीज़ हमारी गाड़ी को उतार दो। और ये देखो ये जेसीबी हमारी गाड़ी को नहीं उतार रही है, हमें ही कुछ करना पड़ेगा। चलो हम अपनी तरफ से कोशिश करते हैं। और ये देखो ये ओ ये देखो हमने बहुत दम लगा के अपनी प्यारी सी गाड़ी को जो है उतार लिया। देखो देखो अब देखो जैसे भी हम तुमसे कभी नहीं बोलेंगे। तुम जो है आप बहुत गंदी हो। तुमने हमारी गाड़ी को जो है अपने जो है अपनी बकेट में जो है रख लिया था। ओ नो तुम तो बहुत गंदी हो। तुम्हारे साथ हम जो है अब बात नहीं करेंगे तुमसे जो है। चलो हम खुट्टा करते हैं, खुट्टा करते हैं। चलो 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 चलो। और ये देखो अरे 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 मेरे प्यारे से जो है ओ नो मेरे प्यारे से रेबिट। ओ तुम जो है बस पे चढ़ के कहाँ जा रहे हो? क्या करने जा रहे हो तुम क्या करना चाहते हो? ओ ये तुम देखो कहाँ जा रहे हो, कहाँ जा रहे हो? और ये देखो अरे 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 ये इतना बड़ा लाइन। रैबिट मेरे प्यारे रैबिट तुम आगे मत जाओ, तुम्हें लाइन खा जाएगा। चलो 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 तुम पीछे हटो, पीछे हटो, पीछे हटो, पीछे हटो और पीछे हट जाओ और पीछे हट जाओ। और ये देखो ये शेर है। ये क्या है? शेर। और ये देखो ये हमारे रैबिट को खाना चाहता है। हम इसका क्या करेंगे? हम इसका क्या कर सकते हैं? और देखो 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 हम जो है इसकी पिटाई करेंगे। इसकी हम पिटाई करेंगे बड़े वाले हाथ से। देखो इसकी हम पिटाई करेंगे। और ये देखो इसकी पिटाई हम कैसे करेंगे? अपने हाथ से इसकी पिटाई करेंगे। देखो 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 हमने जो है इसकी नाक पे मार रहे हैं। ये हटो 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 गंदे से लाइन, गंदे से लाइन। तुम हट जाओ। तुम हमारे जो है खरगोश को खा नहीं सकते। चलो चलो पीछे हटो, पीछे हटो। अगर तुम जो है नहीं हटे तो हम तुम्हारी बहुत पिटाई करेंगे। चलो चलो चलो। ये देखो शेर हमारा भाग रहा है, भाग रहा है। ये देखो और ये देखो ये भाग गया। वाह ये देखो भाग गया। और ये देखो हमारा जो है ये हमारा खरगोश एकदम सुरक्षित था। वाह हमारा कितना प्यारा खरगोश है। आज हमने अपने प्यारे से खरगोश की जान बचा ली इस शेर से। देखो हमारा कितना प्यारा खरगोश है। वाह ओ देखो ये हमें थैंक यू बोल रहा है। अब खरगोश तुम जहाँ जाना चाहो वहाँ जा सकते हो। तुम जहाँ जाना चाहो जा सकते हो। अपनी बस के साथ ले जा सकते हो अपनी। और ये वाह बहुत बढ़िया। ये और ये देखो इधर क्या है? ओ अरे बिल्ली मौसी तुम जेसीबी पे क्या कर रही हो? जेसीबी पे क्या कर रही हो? येलो कलर की जेसीबी पे। ओ नो बिल्ली मौसी जो है इस वाली येलो कलर की बकेट में फंसी हुई हैं। चलो कोई बिल्ली मौसी को निकालो, कोई निकालो बिल्ली मौसी को वरना बिल्ली मौसी जो है मर जाएंगी। और ये देखो हमने बिल्ली मौसी को जो है इस बकेट में से जो है निकाल लिया। वाह बहुत बढ़िया। चलो देखो अब देखो अब हम क्या करते हैं? अब हम बिल्ली मौसी को यहाँ पे रख देते हैं। देखें बिल्ली मौसी हमारे लिए क्या दिखाएंगी, हमारे लिए कैसे थैंक यू बोलेंगी। वाह वाह बिल्ली मौसी चलो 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 बिल्ली मो ओ वाह बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बिल्ली मौसी हम तुमसे बहुत खुश हैं। अब तुम जो है चलो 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 और ढोल बजाओ, ढोल पीटो, बहुत तेज से पीटो। वाह बिल्ली मौसी थैंक यू बिल्ली मौसी थैंक यू। वाह बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो अब तुम रहने दो। तुम कहाँ पे जाओगी? तुम जो है ये तुम हमारे प्यारी सी बस के पास में खड़ी हो जाओ। और ये देखो बजाओ, तुम बजाओ, बहुत ढोल बजाओ और बहुत बढ़िया इस खरगोश के साथ में जो है एंजॉय करो। वाह बहुत बढ़िया। और ये देखो ये क्या है? ओ रेड कलर की monster कार। चलो हम चलाते हैं। ये देखो ओ अरे ओ नो इतनी सारी गाड़ियां इस तालाब में फंसी हुई हैं। ओ माय गॉड इन्हें हम कैसे निकालेंगे? कोई हमारी मदद करे। चलो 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 किसी की मदद लेके आते हैं। देखो कौन है जो हमारी मदद कर सकता है? हमारी मदद कर सकती है जेसीबी, हमारी प्यारी सी जेसीबी। वाओ बहुत बढ़िया। येलो कलर की जेसीबी। जेसीबी वाले भैया हमारी मदद करो। हमारी ढेर सारी गाड़ियाँ जो है इस हमारी ढेर सारी गाड़ियाँ इस बड़े से तालाब में फंस चुकी हैं। और देखो ये डक, ये बत्तख, ये देखो ये कितने मज़े से तैर रही हैं। ओ अब हम इन्हें भी निकालेंगे और अपनी ढेर सारी गाड़ियाँ और इस वाले हाथी को भी निकालेंगे। वाह तो इसके लिए हम क्या करेंगे? इसके लिए हम जेसीबी की मदद लेंगे। जेसीबी वाले भैया प्लीज़ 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 भैया हमारी मदद करो, हमारी मदद करो। और इन सारी गाड़ियों को जो है निकालो। चलो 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 जेसीबी वाले भैया चलो चलो। ये और ये देखो जेसीबी वाले भैया चल दिए। और जेसीबी वाले भैया हमारी मदद करेंगे। कैसे मदद करेंगे? चलो हम जेसीबी को जो है सेट करते हैं। वाह बहुत बढ़िया। चलो ये देखो अब जेसीबी हमारी तैयार है। हमारी जेसीबी जो है सारी गाड़ियों को निकालने के लिए तैयार है। तो हम क्या करेंगे? सबसे पहले अपनी रेड कलर की गाड़ी को निकालते हैं। निकालो निकालो जेसीबी वाले भैया जल्दी से निकालो, जल्दी से हमारी मदद करो वरना हमारी रेड वाली गाड़ी जो है ख़राब हो जाएगी। वाह
ये देखो जेसीबी ने जो है ये जेसीबी ने हमारी रेड वाली कार को जो है निकाल दिया, मोस्टर कार को। वाओ बहुत बढ़िया। अब हम क्या करेंगे, हम इसे जो है यहाँ पे खड़ा कर देंगे। वाओ थैंक यू जेसीबी, थैंक यू। हमारी और भी मदद करो, और हमारी ढेर सारी गाड़ियाँ फंसी हुई हैं। चलो चलो चलो। ओ ये देखो जेसीबी अब हमारे स्माइली ट्रक को निकालेगी। वाओ बहुत बढ़िया। ओ इसके पैर को पकड़ो, इसके ओ पहिए को पकड़ो, पहिए को पकड़ो। वाओ बहुत बढ़िया। आप देखो जेसीबी ने क्या किया, जेसीबी ने हमारे स्माइली ट्रक को निकाल दिया। वाओ बहुत बढ़िया। ये वाओ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, कितना मज़ा आ रहा है। और सभी बच्चे जो है इस वीडियो को ज़रूर देखें और बिना स्किप किए हुए देखें। देखो बहुत मज़ा आएगा, सारे मेरे प्यारे बच्चों बहुत मज़ा आएगा। हम सब मिलकर जो है खूब इंजॉय करेंगे। वाओ बहुत बढ़िया। और ये देखो अब हम जेसीबी से फिर से मदद मांगते हैं। जेसीबी वाले भैया ओ ये देखो हमारी प्यारी सी गाड़ी। देखो जेसीबी को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, बेचारी जेसीबी। चलो चलो चलो, निकालो निकालो निकालो। ओ जल्दी से निकालो, जल्दी से निकालो। वाओ ये देखो जेसीबी ने जो है हमारी, ये देखो ये कौन से कलर की कार है, ये गुलाबी कलर यानी पिंक कलर। वाओ कितने बढ़िया कार, वो कितनी बढ़िया जो है हमारी गाड़ी है। और जेसीबी ने हमारी जो है देखो कितनी गाड़ियाँ निकाल दी हैं, रेड कलर और स्माइली ट्रक और पिंक कलर। वाओ बहुत बढ़िया। चलो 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 चलो। आप देखो अब हम क्या करते हैं, अब हम इस वाली गाड़ी को निकालो, इस वाली गाड़ी को निकालो, जल्दी से निकालो, जल्दी से जल्दी से। इस गाड़ी का ओ ये देखो ये चलो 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 निकालो, जल्दी से निकालो। वाओ बहुत बढ़िया। ये देखो जेसीबी बेचारी वो बहुत दम लगा रही है, लेकिन ये गाड़ी जो है खींचने का नाम ही नहीं ले रही है। इस गाड़ी में बहुत दम है। तो जो है चलो हम भी थोड़ी सी मदद करते हैं। और ये देखो हमारी गाड़ी में जो पानी भर गया है। तो देखो हमने जो है ये भी कार निकाली। वाओ कितनी सुंदर कार है। वाओ बहुत बढ़िया। ये देखो इसे हम अपनी गुलाबी कलर की कार के पास में जो है बिल्कुल रख देते हैं। वाओ बहुत बढ़िया। आप देखो सारे जो है सारे बच्चे जो है सारी जो है गाड़ियाँ देख सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, अरे अरे बत्तख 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 बाहर निकलो, बाहर निकलो, तुम पानी से बाहर निकलो। यहाँ पे खुदाई होने वाली है, यहाँ पे जेसीबी काम करने वाली है, यहाँ पे जेसीबी काम कर रही है। और जेसीबी ने जो है 4 गाड़ियाँ निकाल दी हैं। वाह बहुत बढ़िया। चलो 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 तुम बाहर रहो, यहाँ पे जाओ जाओ जाओ, अपने घर जाओ, अपने घर जाओ। और ये देखो ये एक डक और रह गई। वाह बहुत बढ़िया। चलो तुम भी अपने घर जाओ, अपने घर जाओ, जाओ जाओ। चलो दोनों जाओ, दोनों मिलके जाओ। वाह बहुत बढ़िया। और ये देखो ये जो है इसमें कौन फंसा हुआ है, हाथी। ये तो बहुत भारी होता है। वाह अब जेसीबी को बहुत सी दम लगानी पड़ेगी। ओ ओ ओ ये देखो जेसीबी ने हाथी को निकाल लिया। वाह बहुत बढ़िया। चलो चलो चलो, देखो कितना सुंदर हाथी है, कितना प्यारा हाथी है। वाह बहुत बढ़िया। और ये देखो इसके पास बॉल भी है, ओ रेड कलर की बॉल। बहुत बहुत बढ़िया। चलो अब हम इसे किसके पास रखते हैं, इसे हम बिल्ली के पास रख देते हैं, बिल्ली मौसी के पास। बिल्ली मौसी हमारे प्यारे से हाथी का जो है ख्याल रखना। वाह बहुत बढ़िया। और ये देखो ये वाली हमारी प्यारी सी कार अभी भी फंसी रह गई है। तो जेसी वाली हमारी जो है मदद करेंगे, और जेसी वाले भैया हमारी जो है इस वाली गाड़ी को जो है निकालेंगे। बाहर निकालो जेसीबी, बाहर निकालो। ओ नो, ओ जेसीबी जो है बाहर निकालो, और निकालो, दम लगाओ, दम लगाओ। और ये देखो हमारी जेसीबी ने जो है, ये देखो हमारी जेसीबी ने प्यारी सी कार को निकाल लिया। वाह बहुत बढ़िया। ये देखो वाह बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी। और ये देखो ये कितनी गाड़ियाँ निकली हमारी जो है, रेड कलर और स्माइली ट्रक और ये गुलाबी कलर और ये पैरेट येलो कलर और ये वाली, ये कौन सा कलर है, ये है ऑरेंज कलर। वाह बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, कितना मज़ा आ रहा है। और देखो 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 ये देखो, और ये अभी भी हमारे पास जो है ढेर सारी चीज़ें दिखाने के लिए हैं। और ये देखो ये क्या है, ओ नो, मुन्ने राजा तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुमने जो है अपने अपने नीचे क्या दबा रखा है। मुन्ने राजा हटो हटो, यहाँ से हटो हटो, तुम जो है क्या कर रहे हो, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, हटो हटो हटो, जल्दी जल्दी से हटो, जल्दी से हटो। और ये देखो मुन्ने राजा को हमने जो है यहाँ पे बैठा रखा है। और ये देखो मुन्ने राजा जो है एंजॉय कर रहे हैं। और हम क्या करें, ओ यहाँ पे हमें लगता है कुछ दबा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, हम अपनी प्यारी सी जेसीबी से खुदाई करेंगे। तो चलो जेसीबी खुदाई करो, खुदाई करो। ओ ये देखो ये है येलो कलर का कुछ दबा हुआ। वाओ बहुत बढ़िया। ये क्या है, ओ कितना प्यारा जो है बोल रहा है। वाओ बहुत बढ़िया। ये और इसमें 4 पहिए भी लगे हुए हैं। वाओ बहुत सुंदर। इसे हम कहाँ रखेंगे, इसे हम रखेंगे अपनी गाड़ियों के पास। ये देखो हमने जो है इसे अपनी गाड़ियों के पास रख दिया है। वाओ बहुत बढ़िया।
अब हम जो है फिर से खुदाई करते हैं, फिर से खुदाई। ओ ये देखो, अरे ये कौन है, इसके तो दांत दिखाई दे रहे हैं, वाह ये दो देखो प्यारे प्यारे से दांत, वाह बहुत बढ़िया। और ये देखो इसका जो है हार्ट भी दिखाई दे रहा है, यानी दिल, वाह कितना प्यारा है। चलो चलो चलो, तुम भी जाओ, तुम भी जाओ, तुम भी आराम से बैठो जाके। और फिर से जेसीबी से खुदाई करो, जेसीबी से खुदाई करो, देखो देखो देखो। ओ वाओ, रेड कलर की सुपर कार, वाओ बहुत बढ़िया, कितनी सुंदर है। इसे हम कहाँ ले जाके रखेंगे, इसे हम ले जाके रखेंगे अपने, ये देखो इस वाले पास, इसके पास में। वाओ देखो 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 देखो, हमारा जो है रैबिट मजे लेगा अपनी कार से, वाह बहुत बढ़िया। अब देखो फिर से खुदाई करो, फिर से। ओ यहाँ पे कुछ लग रहा है, कुछ लग रहा है। ओ पिंक कलर, वाओ पिंक कलर की गाड़ी कितनी सुंदर है, वाओ बहुत बढ़िया। चलो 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 चलो, ये देखो यहाँ पे रख दो। ये कितना मज़ा आ रहा है, वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अभी हम और खुदाई करेंगे, देखते हैं। ओ वाओ, रेड कलर की गाड़ी, वाओ बहुत बढ़िया, ये बहुत अच्छा बहुत अच्छी। और ये देखो हम रेड कलर की गाड़ी को भी यहाँ पे रख देते हैं। और ये देखो हमने जो अभी क्या निकाला, मुन्ने राजा के नीचे जो दबा हुआ था, ये हमारी जो है ये पिंक कलर की बस, ये वाली, ये देखो। और ये रेड कलर की, ये भी रेड कलर की। ये बुल, कितना बड़ा बुल है, वाह बहुत बढ़िया। अब हम फिर से खुदाई करो लगातार खुदाई करो, चलो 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 चलो, जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो। ओ ये देखो, अरे ये क्या निकला है, ओ कितनी प्यारी गाय है, कितनी प्यारी कितनी सुंदर है, ओ माय गॉड ये तो कितनी क्यूट है, वाओ। चलो चलो चलो, इसे यहाँ पे खड़ा कर दो। और देखो, ए खड़े हो जाओ खड़े हो जाओ खड़े हो जाओ, आराम से खड़े हो जाओ। और देखो अब हम जो है फिर से खुदाई करते हैं, देखो कहीं कुछ निकलने वाला तो नहीं। चलो चलो चलो, अब यहाँ पे कुछ भी नहीं है। जेसी वाले भैया तुमने हमारी बहुत मदद किया, आज तुमने जो है हमारा बहुत सा काम चलाया, बहुत मदद की, हम तुम्हें ढेर सारा थैंक यू बोलते हैं, वाह बहुत बढ़िया। चलो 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 चलो, मुन्ने राजा मुन्ने राजा, अब देखो मुन्ने राजा, देखो तुम्हारे कितने सारे खिलौने हैं, देखो तुम देखो, ये यहाँ पे बैठ जाओ, मोस्ट ट्रक पे बैठो और आराम से अपने सारे खिलौनों को देखो। देखो तुम्हारे पास कितने सारे खिलौने हैं, देखो ये देखो मुन्ने राजा जो है हमारे जो है कार पे बैठ गए हैं, मोस्टर ट्रक पे, मोस्टर कार पे। और ये देखो ये है मुन्ने राजा के ढेर सारे खिलौने, वाह। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करो और सब्सक्राइब करो, और हाँ हमारे वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखो, वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और बाय बच्चों, बाय बाय मेरे प्यारे से बच्चों, बाय।